हेलो एवरीवन, वेलकम टू फार्मा न्यूज़ चैनल इन फार्मा प्लैनेट। आज हम एक बेड न्यूज़ कवर करने वाले हैं जिसमें हेडलाइन है मध्य प्रदेश की एक बात है, 11 चिल्ड्रन डाई आफ्टर कंज्यूमिंग कोल्ड ड्रिप जो कि एक कफ सिरप है, एंड एफआईआर अगेंस्ट डॉक्टर श्रीसन फार्मास्यूटिकल्स। देखिए यहाँ पे बात है मध्य प्रदेश में छिंदवाड़ा करके एक सिटी है, वहाँ की बात है कि जहाँ पे 11 चिल्ड्रन की डेथ हुई है, एंड अनदर वन दैट इज़ प्रोड्यूस्ड एट राजस्थान में भी सेम एक किस्सा पाया गया है। हियर इट इज़ रिटन ऑन द News on Air website, the state government has taken strict action after 11 children died after consuming cough syrup in Chindwara district of Madhya Pradesh. मध्य प्रदेश में 11 children की डेथ हो गई after consuming cough syrup. Now an FIR that has been filed against the doctor and the manufacturing company. यहाँ पे जो डॉक्टर है उनका नाम है डॉक्टर प्रवीण सोनी. He was arrested on the last night. जो ये न्यूज़ जो मैं आपको डिस्कस कर रहा हूँ that is of 5th October. एंड यहाँ पे लास्ट नाइट में प्रवीण सोनी करके जो डॉक्टर थे उनको अरेस्ट किया गया है, एंड वन ऑफ द केस हैज़ बीन फाइल्ड अगेंस्ट द ड्रग मैन्युफैक्चरर का जो नाम है दैट इज श्रीसन फार्मास्यूटिकल्स विच इज़ ऑफ तमिलनाडु में है, एंड नाउ द SIT दे विल इन्वेस्टिगेट देयर प्रोडक्शन यूनिट। मीनवाइल वन मोर थिंग, जो इसका जो रीज़न सामने आया है वो रीज़न यहाँ पे ये दिया गया है, हार्मफुल केमिकल ये सिरप में पाया गया दैट इज द डाईइथिलीन ग्लाइकोल। द कंटेंट ऑफ डाईइथिलीन ग्लाइकोल दैट इज ऑल्सो नोन एज DEG इन द कोल्ड ड्रिप सिरप दैट वॉज 48.6%। इसी के बारे में एक और न्यूज़, एक डेक्कन हेराल्ड करके जो न्यूज़पेपर है उनमें उसकी एक न्यूज़ है, टॉक्सिक कफ सिरप डेथ इन मध्य प्रदेश एंड राजस्थान। एक छिंदवाड़ा की बात है, मतलब 14 चिल्ड्रन की, एंड अदर वन दैट इज ऑफ द 3 चिल्ड्रन एट राजस्थान की बात है। और द डेथ ऑफ सेवरल चिल्ड्रन इन मध्य प्रदेश एंड राजस्थान दैट वाज ड्यू टू किडनी फेलियर। देखिए यहाँ पे जो केमिकल ज़्यादा क्वांटिटी में पाया गया है DEG डाईइथिलीन ग्लाइकोल, उसके कारण कहीं ना कहीं जो रीज़न सामने आया है डेथ का रीज़न दैट इज किडनी फेलियर ड्यू टू द कंजप्शन ऑफ सच काइंड ऑफ कफ सिरप। नाउ कौन सा कफ सिरप है इसके बारे में हम अगर डिस्कस करें तो ये जो कफ सिरप है वो कोल्ड ड्रिप करके ये कफ सिरप है जिसमें पैरासीटामोल, फिनाइलेफ्रिन हाइड्रोक्लोराइड और क्लोरफेनिरामाइन मेलेट सिरप ये तीनों कॉम्बिनेशन में आते हैं API। और इसी के बारे में महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने अभी एक अलर्ट इश्यू किया है रिगार्डिंग द कोल्ड ड्रिप सिरप, एंड यहाँ पे उन्होंने कहा है कि कोल्ड ड्रिप सिरप की जो बैच नंबर SR13 है दैट हैज़ बीन बैंड, वो बैन कर दी गई है, एंड द रीज़न जो दिया गया है दैट इज़ एडल्ट्रेशन ऑफ द डाईइथिलीन ग्लाइकोल दैट वाज फाउंड एज अ टॉक्सिक सब्सटेंस। सो ये न्यूज़ थी आज जो फार्मा न्यूज़ में मैं आपके साथ डिस्कस कर रहा हूँ कि कोल्ड ड्रिप करके जो सिरप है इसके कारण यहाँ पे मध्य प्रदेश और राजस्थान में कई बच्चों की डेथ हुई है, और उसका वन ऑफ द रीज़न जो डेथ का रीज़न है दैट इज़ द किडनी फेलियर है। बिहाइंड दिस डेथ अनदर वन रीज़न जो हम बोल सकते हैं वो कहीं ना कहीं ये है कि जिस DEG के कारण ये डेथ हुई है दैट हैज़ बीन एडेड इनटू द सिरप। ऐसी इन्फॉर्मेशन और न्यूज़ के लिए फार्मा न्यूज़ कॉलम के साथ जुड़े रहिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।